हमारे सर ऑफिसर भी है। हाँ ऑफिसर रहने दो उधर पब्लिक। एक मिनट में बोल रहे हैं, नहीं बोलते पहले ना आपने उठाया ना अंदर चल। साहब अभी भी बोलो, नहीं तो मेरा हाथ टूटेगा। अंदर चल। साहब अभी भी बोलो उसको, क्योंकि ये कानून है, कानून में कोई विरुद्ध नहीं जा सकता। क्योंकि एक मिनट मेरे पास टिकट है, मेरा रिश्तेदार वाला आया था। कानून ज्यादा मानेंगे सुनो तो पहिले मी काय सांगतोय का, माझ्या तिकीट आहे, माझ्या रिश्तेदाराला मी मनमाडने जात होतो यवतला मग मी काय केलं, हात केला म्हणून मी मावशीकडे गेलो आमच्या, तिने तिकीट काढलं होतं, 270 रुपये फाईन भरले त्याची मी मावशीच्या फाईन भरली। इसने बोला चलो, मैं बोला साहब हाँ त्यांच्याकडे ऐक, मी तुला काय सांगितलं होतं, तुझ्याकडे पैसेंजरची तिकीट होती, हाँ, आता पैसेंजर मग मी होती काय- नहीं, पैसेंजर नहीं होती। मी काय वो लातूर के लिए 6 नंबर पे रुका बोला, ठीक है। मैंने अरे बोला बाबा, मेरी ये माँ की पैसेंजर कसम का टिकट बोलो, निकाल, मैं मैं शादी के लिए बोल रहा हूँ, मैंने बोला लातूर एक्सप्रेस जाने के बाद तू छूटेगा साइड में। मैं क्या बोला, नहीं एक मैं क्या बोला, मैं आपके साथ ही आता हूँ, आपके साथ बाहर जाता हूँ, बोला क्या नहीं बोला या साइड में आ जा। नहीं झूठ नहीं, इतने देखो, मैं अभी तेरा आगे का ही सब करने वाला हूँ। एक मिनिट, फोन दिखा, फोन नाही, तिकीट आहे ना माझ्याकडे, फोन दिखा, तिकीट आयटी त्यांच्याकडे आहे। फोन दिखा तू। चल अंदर